तो फ्रेंड्स अभी दीदी हैंड वॉश करने गई है, तो मैं फटाफट से दीदी से खेल लेती हूँ। हाय फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं स्लाइम चैलेंज। स्टार्ट। तो इसमें हमको स्लाइम बनानी है, तो जो पहले बनाएगा वो जीत जाएगा। तो हमने ये ऑनलाइन करी थी, हमने कभी नहीं बनाई है, आज हम पहली बार बनाएंगे। एंड इसके साथ जो इंस्ट्रक्शंस मिले थे तो हमने वो पढ़ लिए थे, तो अब बनाते हैं जल्दी से। तो इसके लिए हमें सामान चाहिए जो वो है ग्लू, क्लियर ग्लू। ये क्लियर ग्लू, आप वाइट ग्लू भी ले सकते हो, एंड एक्टिवेटर, एंड डेकोरेशन के लिए आप कुछ भी ले सकते हो, थर्माकोल बॉल्स ले सकते हो, ग्लिटर ले सकते हो, कलर्स ले सकते हो, या फिर आप इनविजिबल बनाना चाहते हो तो आप कलर्स ना यूज़ करो। तो ये है हमारे पास कलर एंड कंटेनर जिसमें भी आप बना रहे हो, हमारे पास ब्रश है एंड स्पून को मिक्स करने के लिए बनाना है। तो स्टार्ट करते हैं, जो पहले बना लेगा वो इस चैलेंज का विनर होगा। तो सबसे पहले हमें इसमें डालनी है ग्लू। आप जितनी ज़्यादा स्लाइम बनाना चाहते हो उतनी ग्लू डालो। तो मैं तो बहुत सारी बनाऊंगी, इतनी भी सारी नहीं। तो अभी मैं इसमें डाल देती हूँ एक्टिवेटर, हमें पहले थोड़ा सा ही डालना है, उसके बाद अगर हमें लगे कि और हमें चाहिए तो हम और यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। मेरा तो बन ही नहीं रहा। ग्लू ज़्यादा डाल के देखते हैं तो ग्लू तो डाल भी ली। स्लाइम के लिए हमें क्वांटिटी का ध्यान रखना होता है। नहीं बन रहा, इतनी देर हो गई है अभी तक नहीं बना। अब थोड़ा बन भी रहा है। आई थिंक अब इसमें कलर डाल देना चाहिए। थोड़ा और कर लेती हूँ पहले। बबल्स बन रहे हैं। अब मेरी पतली होगी। आई थिंक एक्टिवेटर डाल देना चाहिए थोड़ा सा। क्या हो रहा है? चलो कलर डाल देती हूँ। पहले मैं वाइट डालूंगी फिर ब्लू, जिससे लाइट भी बन जाएगा। बस ये आइडिया मेरा था, अब बन गई। मुझे लगा था कि अगर हमारी नहीं बनती तो ग्लू डालनी होती है, लेकिन एक्टिवेटर डालने से बन जाती है। वाह कितना अच्छा कलर लग रहा है। वाइट डाल दिया। मुझे तो बहुत मजा आ रहा है। मैं इसे थोड़ा सा और मिक्स करने के बाद इसको हैंड्स पे थोड़ा एक्टिवेटर लगा के हैंड से करूँगी, क्योंकि उसमें मैनुअल में भी लिखा हुआ था कि अगर थोड़ा आपको ज़रूरत लगे तो हैंड्स पे आप कर सकते हो। बन गई। मेरी तो बन गई, थोड़ा सा मिक्स कर देती हूँ। अब ये थोड़ी सी स्टिकी हो रही है, तो हैंड पे हम थोड़ा सा एक्टिवेटर लगाएंगे एंड फिर इसको मिक्स करेंगे।
इसमें आपको कलर भी डालना है, ग्लिटर भी शायद डालना है। तो सारी चीज़ों को अपने ऊपर चिपका देते हैं। बचाओ कोई मेरे को, पहले इसमें कलर डाल रहा है तो यूज कर दूंगी। मैंने अपनी स्लाइम को इसमें डाल दिया है और मैं इसमें कलर डालूंगी। तो मैं पिंक बनाना चाहती हूँ, तो रेड और वाइट को मिक्स करके देखते हैं कैसा बनता है। देखो मैंने ग्लिटर तो रात बहुत ही चिट्टी हो गया। कैसे नीचे आ रही है। और ग्लिटर डाल लूँ, मैं पिंक डाल रही हूँ। अरे अब हम थोड़ा सा एक्टिवेटर अब ले लेते हैं, क्योंकि वो नहीं तो फिर से हाथों से चिपक जाएगी। मेरी स्लाइम भी रेडी हो चुकी है। अब हम अपने हैंड्स पहले क्लीन करते हैं। तो फ्रेंड्स दीदी हैंड वॉश करने गई है, तो मैं फटाफट से दीदी से खेल लेती हूँ और टेबल के ऊपर अच्छी है। टेबल पे सारा हम थोड़ी क्लीनिंग भी कर लेते हैं, टेबल पूरा मैसी हो गया। तो हमारी स्लाइम तो रेडी हो गई है। तो इसके बिना तो मैंने जल्दी खाती वीडियो बात मान ली है। तो हमने डिसाइड किया कि हम ऐसे ऊपर करके ऐसे करेंगे, जिसकी टेबल पे पहले लगी मतलब कि उसकी सबसे अच्छी है, ज़्यादा अच्छी है। तो गाइस हमने इक्वल लेंथ रखी है मतलब इसकी, एंड अब हाइट भी इक्वल ही रखनी है। आजा आजा आ गई। मेरी हुई पहले टच। सो इस वाले की तो मैं विनर हूँ। हाँ, लेकिन हमने ये डिसाइड किया था कि किसकी जल्दी बनेगी, सो मेरी जल्दी बनेगी। अच्छा, फिर ये वाला क्यों रखा अगर वही करना था तो? क्योंकि आप नहीं मान रहे थे। ये ऐसे ही था फिर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय। हेलो, आपको मेरा चेहरा दिख रहा है? हाँ जी। अरे ये छेद फिर से हो गया। हेलो, आपको मेरा चेहरा दिख रहा है? अरे अरे देखना। ये क्या हो गया? ये क्या था? मुकाबला करती हूँ। वैसे वो ठंडी है, ये कैसी बातें निकाल रही है। क्यों हो गया? हेलो।